हमारे पास है आईफोन 30 की ऑल सीरीज़। तो ये मेरे पास आईफोन 30 मिनी है पिंक कलर। इसको मैं ओपन करता हूँ। तो ओपन करता मैं चिट्स को हटा दिया, 2 चिट्स हैं तो इसको ओपन किया बॉक्स को। तो बॉक्स के ऊपर आप देख सकते हो आईफोन 30 मिनी बहुत क्यूट लग रहा है, वो भी पिंक कलर। अब आईफोन 13 ये है ब्लू कलर। उसको मैं चिट्स ओपन किया। चिट्स ओपन करने के बाद आप देखिए इसको बॉक्स को ओपन किया। बॉक्स आप देख सकते हो कलर दोनों भी अच्छे लग रहे हैं, ठीक है। अब मैं करता हूँ ओपन आईफोन 13 प्रो, ठीक है। आईफोन 13 प्रो को ओपन किया। इसमें भी 2 चिट्स हैं, इसको भी हटाया मैं। यह है गोल्ड कलर, ठीक है। इसको बॉक्स को हटाया। अब देख सकते हो आप गोल्ड कलर कितना क्यूट लग रहा है, कितना अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो इसको हटाते हैं। बट इनके साथ चार्जर है ही नहीं। ये है आईफोन 13 प्रो मैक्स। ये है स्काई ब्लू कलर, मतलब ब्लू ही कलर ही है, ठीक है। तो आप देख सकते हो इसका लुक भी बहुत अच्छा लग रहा है और कलर भी सबसे बेस्ट है ये गोल्ड से, लेकिन अच्छा लगता है, ठीक है। तो ऐसी वीडियो जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।